बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरे दोस्तों की जो वीडियो है ना वो न सिटी पे नहीं है, इसका इंजन बाहर आया हुआ है चेंज। आज की वीडियो इस पे है, इसका कैटलाइटर का कोड भी आ रहा है और उसकी मिसफायर भी हो रही है। तो देखिए वीडियो, पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन क्लिक करें ताकि आपको हर वीडियो मिलती रहे। देखिए वीडियो, इंजन सैन दे रही है ना, कोड दे रही है कैटलाइटर का P0420, फिर दे रही है P0300 मिसफायर, रैंडम मिसफायर, फिर P0302 सिलेंडर 2 मिसफायर, फिर P0303 मिसफायर सिलेंडर 3, और फिर ये फिर कैटलाइटर का आ रहा है। फिर नीचे आ रहा है कि ब्रेक ऐसी है, ब्रेक ठीक है, अलाइनमेंट ठीक है। करते हैं क्लियर, लाइट ऑफ हो गई, देखते हैं मिसफायर दोबारा फिर आ जाती है ना। वही ना, ये जब ये नहीं कि एरर क्लियर किया और आपको भेज दिया, जी इस पे काम करना ज़रूरी है। ऐसे ही है। हाँ, लास्ट टाइम भी मैंने एक जगह से पूरा ये भी शॉर्ट कर दी है और ये जैन भी पाप लाख की बहुत ज़्यादा था। ये चलने वाले हैं ही नहीं। अच्छा जी, कैटलाइटिक सेंसर खोला है जी कैट में है, चौक है चौक सेंसर कहाँ है? इनटेक की ज़्यादा बुरी है ये, याद रख। ओहो, करो क्लीन। ये और गाड़ी दे रही है एवरेज 18 की, 18 किलोमीटर पर लीटर। इंडिया लाइन ओहो बड़ा बड़ा ना, बिल्कुल जो पड़ा हुआ ये। ये है फ्यूल पंप इसका, ये चेक करते हैं इसकी क्या पोजीशन है। देखो चौक पड़ा है, 16 मॉडल है ना जी, कभी काम ही नहीं हुआ सही प्रॉपर। इसे करो साफ है, ठीक है, ये भी करो साफ है, कोई भी है ना। ये टैपट के ऊपर ध्यान है जिसका, ये हम चेंज कर रहे हैं। ओके, लगा लगा लगा, ओके चलो फिटिंग इसकी है, बताओ सही यार। ओके बेहतरीन, ये चेंज ना पूरी। और ये जो सेंसर है ये बहुत ज़ोर लगाया, मैं खुल नहीं रहा। सेंसर 2 इसको साफ करना ज़रूरी है, जब कैटलाइटर का कोड आ रहा हो इसका क्लीन होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है जी, कैटलाइटर को रहा साफ कैट वाई लिक्विड से। चलो
और ये आ गया है एग्जॉस्ट और ये हमने सेंसर खोल लिया है, तो करते हैं क्लीन। लगाओ। कैटलाइटिक हमने क्लीन कर लिया है और हमने प्लस जो इसका ऑक्सीजन 2 है वहाँ पे लगा दिया है अडाप्टर कैटलाइटिक के लिए, क्योंकि कैटलाइटिक इसका बहुत कमज़ोर है, अडाप्टर लगाना ज़रूरी था। और इसकी इंजन कोयल हमने चेंज कर दिए हैं, स्पार्क लगा हुए चेंज कर दिए हैं। इसके फ्यूल फिल्टर हमने चेक किए हैं, वो ठीक थे। फ्यूल फिल्टर इसका बहुत गंदा था, हमने साफ़ कर दिया है। एयर इनटेक की बहुत भी ज़्यादा थी, कैटलाइटिक बहुत गंदा था इसका। ये है ट्रांसमिशन ऑयल, इसका हो रहा है चेंज। इसको चेंज करने के लिए आपको कम से कम 3 घंटे गाड़ी को ठंडा रखना चाहिए। ठंडा होने के बाद फिर इसका आपको ट्रांसमिशन ऑयल चेंज करना चाहिए। CVT FE इसके अंदर आएगा, इसका ठंडा होना ज़रूरी है। उसके बाद आपको चाहिए कि इसका सम खोल लें, इसका ट्रांसमिशन फ़िल्टर खोल लें, उसको बाहर निकाल लें और अच्छी तरीके से चेक कर लें। ये जो हम काम कर रहे हैं इसमें इंजन सहन का मिस फायरिंग का कोई तलक नहीं है। ये ट्रांसमिशन ऑयल इसका काफ़ी गंदा था, जिसकी वजह से हम चेंज कर रहे हैं। और इसका अपना ओरिजिनल CVT FE है वो फिल करेंगे। ये आप देख रहे हैं, इसका ओरिजिनल CVT FE फिल हो रहा है। माशाल्लाह गाड़ी का सारा काम हो गया मुकम्मल, गाड़ी बिल्कुल बेहतरीन फिट हो गई है। अब हमने गाड़ी को करना है स्टार्ट। इस टाइम माशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट है, कोई एरर नहीं है। गाड़ी को टेस्ट कर लिया है, चेक कर लिया है। गाड़ी को रिवर्स में करके इसका जो ट्रांसमिशन ऑयल है वो भी चेक कर लिया है, ओके है। कंप्यूटर स्कैनिंग कर लिया है, कोई कोड भी नहीं है, कोई मिस फायर भी नहीं है। इस गाड़ी का काम किए हुए आज कम से कम हफ्ता हो गया है। और गाड़ी की पहले एवरेज आ रही थी 18.1 की। गाड़ी के अंदर कितने इशू थे, इसका मतलब नहीं है कि एवरेज अच्छी आ रही है, गाड़ी अभी ठीक है। गाड़ी ये पिक नहीं दे रही थी, बड़ी मुश्किल से वो वर्कशॉप में लेके आए। तो लिहाजा जब भी ऐसा इशू आए वर्कशॉप जाएँ, चेक करवाएं, एवरेज को देख के खुश बात हो, फिर आपको इंजन ही चेंज करना पड़ेगा अगर इस पर आप काम नहीं कराएंगे तो। लिहाजा काम जब भी एरर आ जाए उसको स्कैन कराएं, स्कैनिंग में जो कोड आए उस पर काम करवाएं। तो जब भी आप स्कैन करवाएं, कोई कोड भी आए आप डालेंगे यूट्यूब पे, मेरी वीडियो मिलेगी आपको पूरी डिटेल के साथ कि ये क्या इशू है। तो वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज पढ़ना काम करें, दूसरी पढ़ें। तो याद रखें, अल्लाह हाफिज़।